الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وصلوا على سيدنا مولانا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه سورة نفل کی ایک آیت کا ایک حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے جس کے اندر اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ اس عورت کی طرح نہ ہو جاؤ جس نے بڑی محنت کے ساتھ سود کو کاتا اور پھر اسے تار تار کر دیا۔ رمضان المبارک کا وہ بابرکت مہینہ، وہ بزرگی والا، وہ عظمت والا مہینہ جو اپنی ساری برکتوں، سعادتوں اور خوش بختیوں کے ساتھ ہم سے جدا ہو گیا۔ خوش قسمت ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے اس بابرکت مہینے کے اندر تلاوت قرآن مجید کے ذریعے، پانچ وقت نماز پڑھنے کے ذریعے اور ذکر و اذکار کے ذریعے، اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرنے کے ذریعے اللہ کو راضی کر کے، اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کیا اور گہرا کیا، بڑے خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہوں نے ندامت کے آنسو بہائے، جنہوں نے سر سجدے کے اندر رکھ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی۔ اللہ رب العالمین نے جو وعدہ کیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وعدہ کیا تھا کہ من صام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو رمضان مبارک کے روزے ایمان اور احتساب کی بنیاد پر رکھیں گے اور اس یقین کے ساتھ کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرے ہر ہر عمل کا وہ نگران ہے اور میں نے اپنے ایک ایک عمل کا حساب کتاب اللہ کے دربار کر دینا ہے، میں تنہائی کے گوشوں کے اندر بھی اور اعلانیہ بھی جو بھی کام کروں گا وہ اللہ کے علم کے اندر ہے، اور احتساب اس کیفیت کے اندر کہ اس دنیا کے اندر جو کام کر رہا ہوں اس کا صلہ مجھے کل قیامت کے اور ملے گا، اگر میں اچھا کام کر رہا ہوں تو اس کا اچھا صلہ وہاں ملے گا، اور اگر شیطانی چالوں کے اندر میں پھنس گیا، شیطانی وسوسوں کے اندر آ گیا تو اس کا انجام بد بھی میں دیکھ لوں گا۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اس دنیا کے اندر جو چھوٹی سی چھوٹی بھی نیکی کوئی کرے گا وہ اسے دکھا دی جائے گی اور دیکھ لے گا وہ، اور بڑی سی بڑی جو چھوٹی سی چھوٹی برائی بھی کرے گا وہ بھی اسے دکھا دی جائے گی۔ تو اس تصور کے ساتھ اس نے رمضان کے روزے رکھے تو فرمایا کہ غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ قرآن مجید کی جو آیت رمضان المبارک کے اندر اور ہم بار بار سنتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والوں تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جس کا تم سے پہلے لوگوں پر، پہلی امتوں پر فرض قرار دے دیے گئے تھے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ کی وہ کیفیت پیدا ہو جائے۔ تقویٰ کا تعلق ایک دل کے ساتھ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسم کے اندر ایک لوتھرا ہے، اگر وہ لوتھرا صحیح کام کرے گا تو پورا جسم صحیح کام کرے گا، اور اگر وہ لوتھرا اگر خرابی کا مرتکب ٹھہرا تو پورا جسم جو ہے وہ اس کے اندر فساد برپا ہو جائے گا۔ اور آپ نے فرمایا کہ الاَ وَهِیَ الْقَلْبُ، سنو غور سے سنو، وہ دل ہے، اور یہ دل التقوی ہا ہونا، نبی علیہ السلام فرمائے کہ تقوی یہاں ہے، یشیر الی صدرہ، نبی علیہ السلام نے اپنے سینے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ یہ تقوی یہاں ہے۔ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مکالمہ ہے تقوی کے عنوان سے، کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
हजरत उबैय इब्ने काब से पूछा कि तकवा क्या है, तकवा किसे कहते हैं, तो हजरत उबैय इब्ने काब ने जवाब दिया कि उमर कभी झाड़ीदार और कांटेदार और दुश्वार गुजार रस्तों से तुम्हारा गुजर हुआ है, तुम कैसे गुजरते हो? तो उन्होंने फरमाया कि मैं अपना दामन जो है वो बचा बचा कर गुजरता हूँ, मैं अपने कपड़ों को स्मैश स्मैश कर गुजरता हूँ ताकि मेरा दामन जो है वो कांटों से ना उलझ जाए। फरमाया कि इसी का नाम तकवा है कि दुनिया के अंदर तुम इस तरह जिंदगी गुजारो कि शैतानी वसवसों से तुमने अपने आप को बचाना है, शैतानी हिचकों से तुमने अपने आप को बचाना है, तुमने बहयाई और लाजानी कामों से अपने आप को बचाना है, दुनिया की आलाइशों से तुमने अपने आप को बचाना है, और शैतान की चालों से अपने आप को बचाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन का ताबेदार बंदा बनना है, इसी चीज का नाम तकवा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रमजान के हवाले से, क्योंकि रमजान मुबारक के बाद हमारी जिंदगी कैसी होनी चाहिए, तो इस हवाले से जो गुफ्तगू को इंशाल्लाह समेटने की कोशिश करूंगा कि नबी अलैहिस्सलाम फरमाया कि मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाह हाजतुन फी अन यदा ताअमहु व शराबहु, कि जो आदमी झूठ बोलना और झूठ पर अमल करना नहीं छोड़ता, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी कोई जरूरत कोई हाजत नहीं है कि कोई आदमी भूखा और प्यासा रहता है, गोए के महज भूख और प्यास बर्दाश्त करना ये रोजे का मकसद कतन नहीं है। रोजे का मकसद है तकवा हासिल करना। तो जो रमजान मुबारक के अंदर ये हदीस बार बार हमने सुनी, ये हदीस बार बार हमने पढ़ी कि मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाह हाजतुन फी अन यदा ताअमहु व शराबहु, के रमजान मुबारक के अंदर हमने झूठ पर झूठ जो है उससे एतराज किया, हमने सच्चाई सच बोलने की कोशिश की, रमजान मुबारक के अंदर अपनी निगाहों की हिफाजत की, रमजान मुबारक के अंदर शैतानी चालों और वसवसों से हमने छुटकारा पाने की कोशिश की, रमजान मुबारक के अंदर हमने तिलावत कुरान मजीद और जिक्र अज़कार की कोशिश की, रमजान मुबारक के अंदर हमने पांच वक्त की नमाजें अदा की और पांच वक्त नमाजों की पाबंदी हमने की और रातों को क़याम किया, दिन को रोजे रखे, और हमने इतना एहतियात किया कि जब हम वजू कर रहे होते हैं तो हमने कोशिश की कि जब पूरी करें तो पानी का एक छोटा सा कतरा भी हमारे जो है गले के अंदर न जाए, इस हद तक हमने कोशिश की और पूरा महीना हमने मुसलसल ट्रेनिंग की। उस ट्रेनिंग के नतीजे में हमारी बाकी ज़िंदगी भी ऐसी होनी चाहिए कि हमारी निगाहों का भी रोज़ा होना चाहिए, हमारे हाथ पाँव का भी रोज़ा होना चाहिए, हमारी ज़बान से सच्चाई निकले कि सच्चाई जो है वो निजात देती है और झूठ जो है वो हलाक और तबाह होकर बर्बाद कर देता है। जब हमने पूरे रमज़ान मुबारक के अंदर हमने इस बात का अहद किया कि हम जो है गीबत नहीं करेंगे, तो फरमाया कि रमज़ान मुबारक के अलावा बाकी वक्त भी तुम्हें तुम्हारी ज़बान से गीबत नहीं होनी चाहिए, इस ज़बान से अल्लाह का जिक्र होना चाहिए, इस ज़बान से कुरान मजीद की तिलावत होनी चाहिए। फरमाया कि कल क़यामत के रोज़ इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला, ये निगाहें, ये समात, ये दिल सारे के सारे कल अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार के अंदर जवाब दे हैं कि हमने आंखों से जो गुनाह किए हैं उसका भी हमने हिसाब किताब देना है, और हमने अपने कानों से जो गीबतें सुनी हैं और जो बुराई सुनी है और कानों से जो बुराई के काम हमसे उसका सुदूर हुआ है, ये इसका भी कल क़यामत को हमने हिसाब किताब देना है। हमारे दिलों के अंदर जो गलत किस्म के ख्याल, हमारी सोचों के अंदर गलत किस्म की सोचें, इनका भी कल हमने अल्लाह के दरबार का हिसाब किताब देना है। तो इसलिए हमारी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि हमारी निगाहों के अंदर पाकिजगी हो, हमारे दिलों के अंदर पाकिजगी हो, हमारे आज़ा और जवारह के अंदर जो है जो अफ़ाल सर अंजाम दें उसके अंदर पाकिजगी हो, हमारे जो कदम उठें तो अल्लाह की रज़ा के लिए उठें, हमारे जो कदम उठें तो अल्लाह की मोहब्बत के अंदर उठें, और हम जो किसी के साथ मदद करें तो अल्लाह की मोहब्बत के अंदर मदद करें, कि जिस तरह कुरान मजीद की आयत है कि फरमाया कि वो अल्लाह की मोहब्बत के अंदर वो मिस्कीनों को, यतीमों को और कैदियों पर खर्च करते हैं, और ये फरमाया कि वयुतइमुन ताअमा अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअ वला शुकूरा, के जो भी खर्च करते हैं, किसी को खाना खिलाते हैं, किसी की मदद करते हैं, किसी के साथ अखलाक से पेश आते हैं, किसी की
किसी की मुश्किल घड़ी के अंदर मदद करते हैं, इसका मकसद ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे राजी हो जाए। तो अल्लाह की रजा की खातिर हम जो भी काम करेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार के अंदर उसे कबूल किया जाएगा। इस तरह कुरान मजीद की एक आयत है कि लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को ना तुम्हारा गोश्त पहुंचता है ना तुम्हारा खून पहुंचता है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को तो तुम्हारे दिलों की जो आबादगी है वो पहुंचती है। कि दिल के अंदर अल्लाह का कितना खौफ है, दिल के अंदर अल्लाह का कितना तक्वा है, हमारा अल्लाह पर कितना यकीन और अल्लाह पर कितना ईमान है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कल क़यामत के रोज हमारी नीयतों के मुताबिक हमें सिला अता फरमाएंगे। अगर हमारी नीयत के अंदर ये शामिल है कि हमने अल्लाह की रजा के लिए काम करना है, मस्जिदों को आबाद करना है, मस्जिदों की खिदमत करनी है, अल्लाह के नाम में खर्च करना है, अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करनी है, और जो भी खैर और नेकी का काम करना है उसके पस मंजर में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा मकसूद हो, कोई और दुनियावी मनफत, कोई दुनिया के अंदर जो वाह वाह हासिल करने के लिए या शोहरत हासिल करने के लिए हमारी तक दो नहीं होनी चाहिए। इस सिलसिले में जो हदीस के अंदर जो मशहूर जो बात है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल क़यामत के रोज एक आलिम को, एक सफी को और एक जिहाद करने वाले को, शहीद को लाया जाएगा, और ये और अल्लाह के दरबार के अंदर उसे सवाल पूछा जाएगा कि तुम्हें मैंने इल्म अता किया था, तुम्हें मैंने सेहत अता फरमाई थी, तुम्हें मैंने दुनिया के अंदर सलाहियत अता फरमाई थी, बताओ कि तुमने कैसे खर्च की। आलिम कहेगा अल्लाह मैंने इल्म हासिल किया, मैंने तेरे दीन की खिदमत की। सफी कहेगा अल्लाह तूने मुझे दौलत अता फरमाई, मैंने तेरी राह के अंदर खर्च की। और इस तरह जो अल्लाह की राह में जिहाद करने वाला होगा वो ये कहेगा अल्लाह मैंने अपनी जान तेरी राह के अंदर कुर्बान की। अल्लाह रब्बुल आलमीन तीनों को फरमाएंगे तुम झूठ बोलते हो, तुम्हारा मकसद तो दुनिया के अंदर वाह वाह था, वो तुम्हें दुनिया के अंदर मिल गई है, अब मेरे पास तुम्हारे लिए कोई अजर नहीं है। और फिर फरमाया कि फरिश्तों को हुक्म दिया जाएगा कि इनको ऊंधे मुंह घसीट कर जहन्नम के अंदर फेंक दो, इसलिए कि दुनिया के अंदर इन्होंने जो काम भी किया था, जो अमल भी किया था, ये सब उस दुनिया को दिखाने के लिए, दुनिया को खुश करने के लिए और दुनिया को राजी करने के लिए किया था, मेरे लिए तो उन्होंने कुछ भी नहीं किया था। तो गोया कि इन जुमलों से, नबी अलैहिस्सलाम सलाम की इस हदीस से जो मालूम होता है वो ये है कि हमारा कोई भी काम हो उसकी बुनियाद इखलास पर हो। तो रमज़ान मुबारक के अंदर जो भी हमने एक ही काम किए हैं, जो इबादत की है, जो तिलावत की है, हमने जो अपनी ज़बान का रोज़ा रखा, अपने कानों का रोज़ा रखा, अपने कदमों का रोज़ा रखा, अपनी सोच और फिक्र का रोज़ा रखा, उसके अंदर पाकीज़गी पैदा करने की कोशिश की, अपने गुनाहों को अल्लाह से के दरबार के अंदर निदामत के आंसू बहाए, अपने गुनाहों को की माफ़ी मांगने के लिए रातों को क़याम किया, दिल को सजदे किए और हर वक्त जो है अल्लाह से नो लगाए रखी, तो हमारी बाकी जो ज़िंदगी के जो बाकी ज़िंदगी है उस पर भी उसके असरात मुरतब होने चाहिए। तो मैं इन्हीं अल्फाज के साथ अपनी बात को ख़त्म करता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो रमज़ान के दौरान जो भी हमसे नेकी हुई है अल्लाह रब्बुल आलमीन बाकी दिनों के अंदर उन पर अमल की तौफीक अता फरमाए और बाकी दिन भी उसी हमें गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और इस सिलसिले में मस्जिद जो आपके सामने है ये अल्लाह का घर है, इस पर जो आप जितना भी खर्च करेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके आपके इस नीयत के मुताबिक और आपके अल्लाह से मोहब्बत के मुताबिक जो है अल्लाह आपको अजर अता फरमाएंगे। और दुआ यह है कि अल्लाह आपके रिज़्क के हलाल के अंदर बरकत पैदा फरमाए और आपके हक से बढ़कर आपको अजर अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।